लगाते हैं, उसके बाद देखते हैं कि कैसा साउंड सुनाई पड़ता है। चलिए दोस्त, पहले आप लोग आवाज़ सुनिए बाइक की कैसी आवाज़ है। चलिए देखते हैं लगा के। आप उसे सुन पा रहे हैं कैसी आवाज़ आ रही है इसमें से। चलिए इसको लगाते हैं, उल्टा करते हैं उल्टा। दोस्तों आप इसको सुन सकते हैं, इससे आवाज़ किस तरह की आवाज़ आ रही है इसमें से।